दोस्तों हमारे पास ये पंखा रिपेयरिंग में आया था। इसमें प्रॉब्लम क्या है कि ये कहीं पे रिपेयर करवाया लेकिन ये चल नहीं रहा है। देखिए हम इसको चेक करते हैं तो इसमें हमिंग का साउंड आता है, लेकिन ये चल नहीं रहा है। तो इसमें क्या प्रॉब्लम है हम इसको खोल के देखेंगे। तो इसका 3 स्क्रू लगा है वो हम इसको खोल देंगे। 3 स्क्रू खोल देना है आपको पेचकस से। स्क्रू खोलने के बाद हमारे को पता चलेगा इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। इसमें वाइंडिंग और उन्होंने बोला है कि बेरिंग चेंज करवाया था, फिर भी ये हमिंग कर रहा है। देखिए हमने इसको ठोका तो इसका नीचे का जो बॉडी है वो ऐसे ही निकल आया है बेरिंग के साथ में, मतलब इसका बेरिंग लूज़ है। तो हमारे को क्या करना है कि इसमें जो बेरिंग लगा है शाफ्ट पिन में वो पुलर से इसको बाहर निकाल लेना है पहले। तो चलिए हम इसको पुलर से इसको बेरिंग को बाहर निकाल लेते हैं। तो आपको क्या करना है, इसको पहले पुलर से बेरिंग को बाहर निकाल लेना है। तो चलिए हम इसको बाहर निकाल लेते हैं। बेरिंग हाउसिंग में से लूज़ हो गया है इसलिए हमिंग कर रहा है। तो हमारे को क्या करना पड़ेगा, ये बेरिंग को निकाल के उसमें आपको फिट करना है, या आप पैकिंग डाल के भी कर सकते हैं, या फिर आप ये बेरिंग रिटेनर आता है, ये बेरिंग रिटेनर इसको लगाकर आप इसको चिपका सकते हैं। तो हम इसको बेरिंग रिटेनर से चिपका देंगे ताकि ये बॉडी में फिक्स हो जाए। तो चलिए हम इसमें बॉडी में इसको लगा देते हैं। ये लगाने के बाद थोड़ा बेरिंग जाने में दिक्कत करेगा, तो आपको इसको प्रेस करके पुश कर देना है तो ये बेरिंग बैठ जाएगा। उसके बाद हमारे को 5 मिनट छोड़ देना है सूखने के लिए। सूखने के बाद हमारे को पंखा को फिट कर देना है। दोस्तों 5 मिनट हो गया है तो अब हम इसको फिटिंग कर देते हैं। फिटिंग करने के बाद हम इसको चेक करेंगे कि ये पंखा घूम रहा है नहीं घूम रहा है। तो हम इसको बॉडी में फिट कर देते हैं। आपको स्प्रिंग रिंग सब देख लेना है, उसके बाद इसका फिटिंग कर देना है। तो हम इसको ठोक के इसको फिट कर लेंगे। उसके बाद हमारे को इसका पेच कस देना है। 3 पेच हमने निकाले थे वो हमारे को फिर से प्रॉपर फिट कर देना है। एक साथ फिट नहीं करना है, तीनों को मिलाकर फिट करना है ताकि उसको सेटिंग अच्छी तरह से आ जाए और बॉडी में कहीं भी गैप रहे नहीं और इक्वल फिटिंग आ जाए, जिससे वो फ्री घूमेगा। तो हमारे को एक साथ स्क्रू कसने नहीं है, एक एक करके इसका स्क्रू टाइट कर लेना है। तो हम इसका स्क्रू टाइट करके चेक करेंगे कि ये सही से घूम रहा है कि नहीं घूम रहा है। इसी तरह से वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो लाइक कीजिए। हम ऐसे ही वीडियो आपके लिए बनाते रहेंगे। तो हम इसका पेच कस देंगे, उसको बाद हम इसको चेक करेंगे। देखिए हमने इसका पेच कस दिया है। अब हम इसको सीरीज़ में चलाएंगे कि ये चल रहा है नहीं चल रहा है। देखिए हमने इसको पावर दे दिया है, ये पंखा घूमने लग गया है। इसमें यही प्रॉब्लम था कि इसका बेरिंग कवर में लूज़ हो गया था।